नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। और आज से हम पोल्ट्री फार्म के बारे में आपको कुछ बताएंगे। तो दोस्तों, फार्म में सबसे पहले अच्छी तरह से उसकी फार्म की सफाई करो। सफाई करने के बाद नीचे गैस सिलेंडर से जलाई करा दो, जिसको बर्निंग भी कहते हैं। बर्निंग करने के बाद में फार्म में नीचे चूना छिड़के, और चूना छिड़कने के बाद सफेदी और करा दें तो और भी बहुत बढ़िया बात है। और उसके बाद में पानी के टैंक में पाइपलाइन साफ करनी बहुत ज़रूरी है। तो उसमें हम H2O का घोल बनाकर 1 ग्राम 10 लीटर पानी में घोल बना के पानी की टंकी को साफ करना है। तो H2O का घोल कम से कम 24 घंटे ऊपर टैंक में रखना है, जो पाइपों में आ जाएगा। उसके बाद में पूरे फार्म में आपको बिछावन डालना है। गर्मी है तो मिट्टी डाल दो, और अगर सर्दी है तो चावल का छिलका सबसे बढ़िया रहता है। और उसके बाद में 1000 बर्ड पर मुर्गा पर आपको 200 फुट या 200 से 250 फुट जगह लेनी है। उसमें अखबार बिछा दो, और 1000 बर्ड के चिक्स पे आपको 20 बर्तन पानी के लगाने हैं। और लाइट शुरू में प्रबंध आपको थोड़ा ज़्यादा करना है। और फार्म में आपको अखबार बिछाने के बाद में दाना छिड़क दें, और उसके बाद में चिक्स आप खोलें। और इसमें खास बात यह है कि फार्म में टेम्परेचर मेंटेन रखें। इसका मुर्गी फार्म का एक अलग टेम्परेचर मीटर आता है, और शुरू में इकट्ठे ना होने दें। तो अब मैं आपको रोज़ एक वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा पोल्ट्री फार्म के बारे में। और कोई भी जानकारी लेनी हो, ट्रेनिंग हो, और कोई बीमारी के बारे में पूछना हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।